गाड़ी का मैंने साइड कवर खोलकर इसकी क्लच बक्से की मैंने सेटिंग की है। आप इसका आवाज़ भी चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ही सम्मत आवाज़ है, कोई इजाफी आवाज़ नहीं तो क्लच पकड़ने पर जो है ये आवाज़ चेंज कर जाता है या क्लच पकड़ने के बगैर ठक की आवाज़ करता है, तो वो भी इसके अंदर नहीं है। आप बिल्कुल ही चेक कर सकते हैं। ये मैं आपको क्लच पकड़ कर भी दिखा रहा हूँ, इस क्लच पकड़ने पर भी ये आवाज़ चेंज नहीं कर रहा। तो इसकी क्या रीज़न था और किस मसले से ये आवाज़ चेंज कर जाता था और इसका क्या मसला था, आगे चलकर आपको सारी डिटेल देने वाला हूं। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मनीर अहमद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल OSC ऑटोज़। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आएगी। आज मैं ये जो टॉपिक बना रहा हूं ये सिर्फ़ और सिर्फ गाड़ी के इंजन साउंड के मुताबिक बना रहा हूं। जो चलते में गाड़ी कूं का भी आवाज़ करती है और ठक ठक का भी आवाज़ करती है, या तो क्लच दबाने से इंजन का आवाज़ चेंज हो जाता है, तो उसी के मुताबिक मैं टॉपिक बना रहा हूं। तो उम्मीद करता हूं ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। सबसे पहले आपने इसकी जो मेन गिरारी होती है, बड़ी पुशन गिरारी, उसको आपने चेक करना होता है। इसके अंदर अगर प्ले हो तो आपने इसको जो है वो टाइट कर देना है। ये आप किस तरह टाइट कर सकते हैं ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो ये आप देख सकते हैं इसमें जो है वो प्ले नहीं है। अगर प्ले होती तो मैं इसको टाइट कर देता, लेकिन आप जब भी इंजन खोलें तो आपने इस गिरारी को लाजमी चेक करना है। अगर इसके अंदर प्ले हो तो वो प्ले आपने ख़त्म करनी होती है। सबसे बड़ी वजह जो होती है इसी की भी होती है। और ये आप टी के निशान देख रहे हैं, इसी अगर प्ले हो तो इस टी के निशान के ऊपर आपने टी रॉड की मदद से सट लगाकर इसको जो है वो टाइट कर सकते हैं इस टी के ऊपर। उसी के बाद आपको मैं बताऊंगा कि इसमें और कौन सा मसला होता है। तो ये आप देख सकते हैं इसका सेंटर कड़ा है, ये आप देख सकते हैं पुशन गिरारी का। तो इसमें आप देख सकते हैं कि कितनी प्ले है, ये बिल्कुल ही इसकी ज़्यादा प्ले है। अब इसकी प्ले भी हम बंद करेंगे, ये किस तरह करेंगे। और इस गाड़ी में और जो भी मसले होते हैं, क्लच फ्री हो जाती है, ये चलने में आवाज़ तो ज़्यादा करती है लेकिन इसके अंदर पिकअप नहीं होती, वो भी मैं आपको बताऊंगा। और ये जो यहाँ पे कट लग जाता है, घिस जाती है ये साइड, तो ये भी अगर आप चेक करें, अगर इसी के अंदर झरी लगी हुई है, कट लगा हुआ है, तो वो आपने पीतल वेल्डिंग करा के जो है खराद वाली ऐसे जो है फेस करवा के फिट कर सकते हैं। नहीं तो ये आपने चेंज कर देनी है। चेंज करेंगे तो सबसे बेहतर है, अगर आप मरम्मत करवाएंगे तो वो भी सही है। तो सबसे पहले मैंने जो है ये लॉक खोल रहा हूँ। ये लॉक ओपन करने के बाद आपको बताऊंगा कि इसमें क्या क्या मसला है और किस वजह से ये गाड़ी जो है आवाज़ भी चेंज कर रही थी और क्लच पकड़ने पर जो है गाड़ी का इंजन जाम हो जाता था। तो सबसे पहले आपने देखा, मैंने जैसे ही लॉक निकाली तो ये जो क्लच डाई है ये बिल्कुल ही नहीं निकल रही। तो इसका क्या मसला है वो आगे चलकर आपको बताऊंगा। सबसे पहले आप ये चेक कर सकते हैं, इसकी क्लच प्लेटें जो हैं वो जली हुई हैं बिल्कुल ही। तो ये देख सकते हैं, नहीं तो इसके नीचे एक स्प्रिंग लगे होते हैं, जैसे ही हम लॉक निकालते हैं तो ये डाई ऊपर आ जाती है, लेकिन ये नहीं आ रही। इसका क्या मसला था वो मैं आपको बताऊंगा। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लास्ट तक देखते रहें। ये देख सकते हैं, मैंने जैसे ही स्क्रू ड्राइवर के ज़रिए इसको ज़ोर दिया तो ये निकल आया। तो इसी का ये रीज़न होता है कि क्लच एकदम छोड़ने पर इसके अंदर निशान पड़ जाते हैं, जिस वजह से ये डाई जाम हो जाती है और गाड़ी बिल्कुल ही नहीं चलती, गाड़ी फ्री चलती है। जैसे ही आप रेस देंगे गाड़ी के अंदर पिकअप नहीं होगी। तो इसी का यही मसला था। इसका क्लच कटोरा जो है वो भी बिल्कुल डैमेज हो गया, जिस वजह से इसकी क्लच डाई जो थी वो जाम हो जाती थी। और आपने स्प्रिंग भी इसके चेंज करने होते हैं अगर स्प्रिंग सही ना हो तो। ये आप देख सकते हैं, ये क्लच कटोरा बिल्कुल ही डैमेज हो गया है। इसमें मैं क्लच कटोरा भी न्यू डालूंगा, वो भी मैं कौन सी कंपनी का डालूंगा वो आपको बताऊंगा। तो ये इसकी क्लच प्रेशर प्लेट है और ये क्लच प्लेट है, ये क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट। और ये जो क्लच कटोरा है ये मैं क्रेओन लिफान का डाल रहा हूँ। ये तमाम ही बेहतरीन क्लच कटोरा होता है। जेन्यन की निस्बत से जेन्यन तो महंगे होते हैं, लेकिन ये नॉर्मल प्राइस का है तो ये बेस्ट है। तो आपको सारी डिटेल इसी वीडियो में देने वाला हूँ। फिट करने से पहले आपने इसके स्प्रिंग चेक करने हों। अगर इसके स्प्रिंग बहुत ही नरम हो गए हों तो आपने ये स्प्रिंग जो है लाजमी चेंज कर देने हैं। तो ये स्प्रिंग बिल्कुल सही है, मैं चेक कर रहा हूँ। और स्प्रिंग इसमें मैं चेंज नहीं करूँगा, सिर्फ़ और सिर्फ क्लच प्लेटें, प्रेशर प्लेटें और क्लच कटोरा चेंज करूँगा। तो ये आप देख सकते हैं, मैं सबसे पहले आपने इसी तरह इसी के जो स्प्रिंग होते हैं वो बिठाने हैं। ये बिल्कुल ही अच्छे तरीके से आपने बिठाने हैं। उसके बाद आपने इसको डाई प्लेट जो होती है वो बिठानी होती है।
डाई प्लेट बिठाने के बाद ये आप चेक कर सकते हैं, डाई प्लेट आप इसी तरह बिठाकर इसको पुलर लगाना होता है। तो ये मैंने डाई प्लेट जो है इसकी फिट कर दी है। अब मैं इसको जो है वो पुलर लगाऊंगा। तो ये पुलर ये जो होता है ये इसको अंदर दबाने के लिए होता है। तो आपने इसी तरह इसका सेंटर कड़ा जो है वो बिठाकर ऊपर से इसी का नट जो होता है क्लच बक्से का वो बिठाकर आपने पुलर को अच्छे तरीके से टाइट कर देना है, ताकि जो डाई प्लेट है वो अंदर दब जाए, बैठ जाए। तो उसी के बाद आपने इसी की जो क्लच प्लेटें होती है वो बिल्कुल ही आसानी से फिट कर सकते हैं। क्लच प्लेट फिट करने से पहले वो भी मैं आपको बताऊंगा क्लच प्लेट आप कैसे फिट कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं मेरे पास जो किरोन की क्लच प्लेट है, मैं इसमें क्लच प्लेट जो फिट कर रहा हूँ वो किरोन की कर रहा हूँ, और प्रेशर प्लेट जो है वो भी मैं किरोन की फिट कर रहा हूँ। लेकिन हम जो मैसेज आते हैं या दोस्त हमसे पूछते हैं कि हम क्लच प्लेट या प्रेशर प्लेट कैसे फिट करें, उसका उल्टी सीधी का कोई मसला तो नहीं होता है, या उल्टी सीधी या उसको कैसे हम फिट करें। तो इसमें हम आपको बता देते हैं कि इसकी कोई भी साइड नहीं होती, आप जैसे चाहें फिट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं इसी तरह आपने फिट करने हैं, ना ही इसकी उल्टी सीधी कोई साइड होती है। आपने जस्ट इसी तरह फिट करना होता है, वो भी बिल्कुल आसानी से, इसमें कोई मसला नहीं है। जहाँ जिस साइड से आप फिट करें फिट कर सकते हैं, इसका कोई रीज़न नहीं होता। तो इसी तरह आपने फिट करनी है। तो इसी का जो मसला था साउंड का यही था कि इसकी जो क्लच कटोरा था वो भी बिल्कुल डैमेज हो गया था, और इसका जो क्लच प्लेट थी वो बिल्कुल ही ख़त्म थी। तो उसी वजह से जब हम क्लच पकड़ते थे तो उस टाइम जो है इसका आवाज़ चेंज हो जाता था। तो अब मैंने क्लच प्लेटें जो हैं वो फिट कर दिए हैं। अब मैं इसके ऊपर जो है वो लॉक लगा रहा हूँ। बिल्कुल ये आप चेक कर सकते हैं लॉक लगे। अब इस मैं डाई प्लेट को खोल रहा हूँ। खोलने के बाद आपको बताऊंगा कि इसके नीचे वाले स्प्रिंग भी होते हैं जो 4 अदद, उसको भी चेक करना पड़ता है। अगर वो नरम हो तो वो भी आप जो है चेंज कर देने। अब आपको इसकी मैं पिले चेक करा रहा हूँ। अब इसके अंदर कोई भी पिले नहीं है, नहीं तो पहले आप देख सकते थे इसकी कितनी ज़्यादा पिले थी, जिसकी वजह से जब गाड़ी स्टार्ट खड़ी होती थी तो उस टाइम ठक ठक का भी आवाज़ होता था, और क्लच पकड़ कर रखते थे तो इंजन वो जो है वो जाम हो जाता था, साउंड चेंज कर जाता था। इसी मसले को सेट करने के लिए आपने ये सारी चीज़ें चेक करनी होती है, ये गिरारी भी चेक करनी होती है, और क्लच बक्सा भी मैंने आपको दिखाया, ये भी आपको चेक करना होता है। अगर सेंटर कड़े में पिले हो तो वो भी आपने जो है चेक करके ही फिट करना है, उसको भी चेक करना है। अगर डाई प्लेट ख़त्म हो तो आपने डाई प्लेट चेंज भी कर सकते हैं, और इसको दोबारा जो है वो मरम्मत करा के फिट भी कर सकते हैं। छोटे स्प्रिंग को फिट करने के लिए आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद लेनी होगी, उसी से आप इसी को जो है वो आसानी से बिल्कुल फिट कर सकते हैं, जैसे कि ये मैं कर रहा हूँ। बिल्कुल कोई भी मुश्किल नहीं है, आसानी से ये जो है फिट हो जाते हैं। अगर ये ख़त्म हो तो आपने जो है वो लाजमी चेंज कर देने। और आगे आपको ये बताऊंगा कि जब गाड़ी चलते में कूं कूं का आवाज़ करती है उसको आप किस तरह सेट कर सकते हैं। तो ये देख सकते हैं मैंने क्लच बक्सा जो है वो फिट कर दिया है, और ये कड़ा भी आप चेक कर सकते हैं, इसकी भी पिले बिल्कुल ख़त्म हो गई है। इसी के जो मसला था वो क्लच प्लेट और क्लच कटोरे का था, जिसको हम क्लच कटोरा या क्लच बॉक्स बोलते हैं, उसी का था। और इसकी जो पिले है वो बिल्कुल ही सही है, इसके अंदर पिले नहीं है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि अब आप जो कूं का आवाज़ है वो कैसे ख़त्म कर सकते हैं। इस गिरारी को आप देख सकते हैं, इसको हम छोटी स्प्रोकेट या पुशन गिरारी बोलते हैं। अगर ये कूं का आवाज़ करती है गाड़ी, तो आप इसको जो है इंजीनियर वर्कशॉप वाले से या खरादिये से, जिसको हम खरादिया बोलते हैं, उससे आपको इसकी जो है दूसरी साइड बनवा सकते हैं खराद मशीन से। उसके बाद आपने साइड चेंज करके भी फिट कर सकते हैं, अगर आप न्यू नहीं डालना चाहते। तो इसी को आपने जो है दूसरी तरफ कट लगा कर फिट कर सकते हैं। इसकी भी बिल्कुल प्ले ख़त्म हो जाएगी। अगर इसमें प्ले हो तो आपने इस प्ले को भी ख़त्म करना है। इसको पुशन गिरारी और सेंटर कड़े के बीच जब प्ले होती है तो ये कूं का आवाज़ करती है। अगर वही आवाज़ गाड़ी कर रही हो तो आप इस पुशन गिरारी को क्वालिटी करवा कर भी फिट कर सकते हो और न्यू भी चेंज कर सकते हो। तो
उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ ही खड़े बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।